वक्त बहुत तेजी से गुजर जाता है लेकिन इसको समझने सुलझाने और बेहतरीन करके गुजारने वाले लोग बहुत कम होते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए आप वक्त की कदर करें ताकि वक्त आपकी कदर लोगों से करवाएगा क्योंकि जब आप वक्त की कदर करते हैं तो फिर वक्त भी उसका रिजल्ट आपको बेहतरीन अंदाज में देता है कि आप अगर आज वक्त की कदर कर लेंगे तो आने वाला फ्यूचर आने वाला कल आपके लिए महफूज भी है और आपके लिए बेहतर भी है लेकिन हम क्या करते हैं हम वक्त को ज़ाया करते हैं वक्त की कदर नहीं करते और जब मुश्किल में गिरते हैं या प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो फिर हमारे लिए बहुत सारी मुश्किल जो है वो सामने खड़ी होती हैं जिनका हम सामना करने से घबराते हैं परेशान होते हैं और फिर इसी परेशानी में बहुत ज़्यादा गलत कदम उठाते हैं इनकम सोर्सेज के लिए और बाकी जिंदगी को आसान बनाने के लिए हम शॉर्टकट के रास्ते में रहते हैं जिस वजह से हमारे लिए मुश्किल हमारी फैमिली के लिए मुश्किल हमारे जितने भी पहले अबाब हैं उनके लिए मुश्किल सामने आती हैं तो इससे बेहतर है कि हम वक्त की कदर लें वक्त से फ़ायदा लें और वक्त से पहले इन चीज़ों को मैनेज करने जो आने वाले वक्त में हमारे लिए आसानियाँ और बेहतरीन साबित हो